রাজ্য সরকারের আহ্বানে সদর মহকুমার প্রশাসনের উদ্যোগে রক্তদান শিবির অনুষ্ঠিত হল আগরতলার সদর মহকুমার শাসকের অফিসে উপস্থিত ছিলেন পশ্চিম জেলার জেলাশাসক ডক্টর বিশাল কুমার পশ্চিম জেলার অতিরিক্ত জেলাশাসক অসিত কুমার দাস সদর মহকুমার শাসক মানিকলাল দাস সহ অন্যান্যরা এই রক্তদান শিবিরে ত্রিপুরা মার্জেট অ্যাসোসিয়েশনের কর্মকর্তারা এবং অফিসের কর্মকর্তারা স্বেচ্ছায় রক্তদান করেন সংবাদ মাধ্যমের মধ্য দিয়ে বিস্তারিত বলেন পশ্চিম জেলার জেলাশাসক ডক্টর বিশাল কুমার देखिए हमारे त्रिपुरा सरकार ने आह्वान किया है कि जितने भी हमारे ब्लड बैंक्स हैं इसमें स्वेच्छा से किए हुए रक्तदान की संख्या को बढ़ाया जाने और सभी नागरिकों को एक जन आंदोलन के समान इसको जोड़ा जाए और इसी जन आंदोलन के उपलक्ष्य में आज एस सदर ऑफिस में सभी कर्मचारियों संघ में साथ ही साथ मर्चेंट एसोसिएशन एवं आ, थ लेवल ऑफिसर्स और सिविल वॉल्टियर्स के थ्रू एक रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया ये ना केवल रक्त की पूर्ति को पूरा करेगा परंतु समाज में एस डी एम सदर के ऑफिस ये एक जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो उसका प्रतिबंध है उसको भी दर्शाता है ख़ासकर जो हमारे कर्मचारी कर्मचारीगण ना केवल अपने काम से लोगों को सर्विस देते हैं परंतु ये भी दर्शाता है कि त्रिपुरा के सभी कर्मचारी हर